हाय एवरीवन, मैं पारस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ब्लाइंड टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में। और दोस्तों, लेकर आ गया हूं आप सभी के लिए एक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो। सो गाइज़, गूगल असिस्टेंट का इस्तेमाल तो हम सभी लोग अपने फ़ोन में करते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से गूगल असिस्टेंट को जब भी हम ओपन करते हैं तो पहले जो बीप का साउंड आता था वो आजकल नहीं आ रहा है। जब हम गूगल असिस्टेंट को ओपन करते हैं वो एक्टिवेट तो हो जाता है, लेकिन बीप का साउंड नहीं आ रहा जब हम ओपन करते हैं या फिर हम क्लोज़ करते हैं। दोनों ही कंडीशंस में बीप का साउंड नहीं आ रहा है। बहुत सारे लोगों को गाइज़ ये प्रॉब्लम हो रही है। सो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस प्रॉब्लम का प्रॉपर सोल्यूशन देने वाला हूँ। गाइज़, अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा। आगे भी आप लोगों के लिए ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस आते रहेंगे। साथ ही गाइज, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक कर देने से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक सल्यूशन पहुंच सके। लिटरली मैं बोल रहा हूँ गाइज़, ऐसे टॉपिक्स को ढूंढने में ना बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। साथ ही गाइज़, अगर आप लोगों ने अभी तक भी ब्लाइंड टेक्नोलॉजी वर्ल्ड व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और चैनल के अबाउट पेज से आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आज की इस वीडियो को शुरू करता हूँ। तो दोस्तों, मैं आ गया हूं अपने फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर और आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों के लिए दो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं। गाइज़, सबसे पहली, ब्लाइंड टेक्नोलॉजी वर्ल्ड जो कि आप लोगों का अपना यूट्यूब चैनल है, उस पर 1K सब्सक्राइबर्स जो है कंप्लीट हो चुके हैं। आप लोगों के सपोर्ट की वजह से ही ये पॉसिबल हुआ है गाइज़। बहुत ही ज़्यादा खुशी की बात है स्पेशली हम लोगों के लिए। तो ऐसे ही आगे भी ब्लाइंड टेक्नोलॉजी वर्ल्ड को आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट देते रहिएगा। उसी के साथ गाइज, सेकंड इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए। गाइज, ब्लाइंड टेक्नोलॉजी वर्ल्ड लेकर आया है बेसिक एंड्रॉयड कोर्स, जिसमें आप लोग बेसिक एंड्रॉयड सीख सकते हो। और गाइज, इस कोर्स में आप लोगों को थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों ही करवाए जाते हैं। मीन्स आप लोगों को पहले थ्योरी एक्सप्लेन की जाएगी अच्छे से, उसके बाद आप लोगों को प्रैक्टिकल डेमोस्ट्रेशन क्लास में दिए जाएंगे। मंडे टू फ्राइडे क्लास होती है, सैटरडे को हमारा डाउट सेशन रहता है। उसी के साथ मेल और फीमेल दोनों ही लोग एलिजिबल हैं। आप में से मेल या फीमेल दोनों ही लोग इस कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ, डे टू डे की गाइज रिकॉर्डिंग भी आप लोगों को प्रोवाइड की जाती है। ये कोर्स गाइज पेड कोर्स है, ओनली 99 रुपीज़ इस कोर्स का चार्ज है, जो कि केवल नाम मात्र का चार्ज है। तो अगर आप लोग थोड़े से भी इस कोर्स को लेकर इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को रजिस्ट्रेशन फॉर्म की लिंक मिल जाएगी। उस फॉर्म को फिल करके आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। उसी के साथ गाइज, अगर आप लोगों को फॉर्म भरने में कोई भी किसी तरह की भी परेशानी है तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा कांटेक्ट नंबर है 7988651267। और गाइस, आप लोग मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। चलिए फिर आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। गाइस, गूगल असिस्टेंट का इस्तेमाल हम सभी लोग अपने फ़ोन में करते हैं और पिछले कुछ दिनों से गूगल असिस्टेंट को यूज़ करते हुए जब हम उसे ओपन करते हैं या फिर क्लोज़ करते हैं तो हमें जो बीप का साउंड आता था वो नहीं आ रहा है। पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही है। सो आज की इस वीडियो में हम लोग इसके प्रॉपर सल्यूशन के बारे में बात करेंगे, कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। सबसे पहले आप लोगों का क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाके गूगल एप्लीकेशन को अपडेट करना है। ठीक है, अपडेट करने के बाद जैसा मैं वीडियो में बता रहा हूँ सेम वैसा आप लोगों को करना है। मैं करता हूँ अपने फ़ोन में टॉकबैक को ऑन। टॉकबैक ऑन हो गया। ओपन करेंगे अपने गूगल एप्लीकेशन को। Apps list. Search app. SBI. ETI Eloquence Team. Facebook. Feedback. Files. Firefox. FM Radio. Gallery. Game Center. Gmail. Google. गूगल एप्लीकेशन आया, ओपन करेंगे। Google. Labs icon.
Out of grid. गूगल एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइज अपने को टॉप राइट में मिलता है अकाउंटेंट सेटिंग का ऑप्शन, जहाँ पे अपनी ईमेल आईडी बताता है। देखिए Signed in as Paris Malaparis Mala 5353 at gmail.com. Accountant settings. ठीक है, तो ये अपना अकाउंटेंट सेटिंग है, यहाँ पे अपने को डबल टैप करना है। Accountant settings. Close. Button. अकाउंटेंट सेटिंग्स में आने के बाद गाइज अपने को यहाँ पे ढूंढना है सेटिंग्स। मैं स्वाइप करता हूँ लेफ्ट से राइट की ओर। Signed in as Paris Map. Change profile. Manage your Google account. New Chrome incognito tab. Search history. Delete last 15 minutes of search tasks. 4. Your profile. 5. Your data and search. Settings. 2. ठीक है, तो यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन आता है, सेटिंग्स पे डबल टैप करेंगे। Google. Settings. Out of list. तो यहाँ पे अब हमारे सामने सेटिंग्स ओपन हो गई। यहाँ पे अपने को स्वाइप करके गूगल असिस्टेंट की सेटिंग्स में चले जाना है। स्वाइप करता हूँ लेफ्ट से राइट की ओर। Close settings. Search and settings. Privacy and safety. Manage your interests. Notifications. Google Assistant. Hey Google. Voice match. है ना, गूगल असिस्टेंट हे गूगल वॉइस मैच, यहाँ पे अपने को डबल टैप करना है। Assistant settings. 0%. Nexus search settings. Edit box. और यहाँ पे गूगल असिस्टेंट की सेटिंग्स जो है वो ओपन हो गई है। यहाँ पे अब हम स्वाइप करेंगे लेफ्ट से राइट की ओर और अपने को ढूंढना है एक्सेसिबिलिटी। स्वाइप करता हूँ मैं लेफ्ट से राइट की ओर। Accountant. Popular settings. Hey Google and voice match. Languages. Lock screen. Personal results. You. Your information. Devices. All settings. Accessibility. Support for vision, hearing, motor, and cognitive impairments. है ना, 1 of 41. एक्सेसिबिलिटी का यहाँ पे List. ऑप्शन है, 41 items. डबल टैप कर देंगे यहाँ पे। Assistant settings. Google. Web view. Accessibility. Web view. और गाइज यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी जो है वो ओपन हो गई है। अब हम स्वाइप करेंगे लेफ्ट से राइट की ओर। Navigate up. More options. Button. Accessibility. Heading 1. एक्सेसिबिलिटी ये हेडिंग है, थोड़ा सा बैकग्राउंड में नॉइस आ रहा होगा, आपको माफ़ कीजिएगा। On. Make open notification. Switch. ऑन माइक ओपन नोटिफिकेशन, ठीक है, ये आपके में अगर ऑफ होगा तो इसे ऑन कर दीजिएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। This setting only works if you have an accessibility Apple service enabled, such as a screen reader. देखिए ये एप्लीकेशन तभी वर्क करेगी अगर आपके फ़ोन में कोई एक्सेसिबिलिटी का फीचर अनेबल होगा, लाइक स्क्रीन रीडर। ठीक है, आगे स्वाइप Message. करेंगे। On. Mid close notification. आगे आ रहा है माइक क्लोज नोटिफिकेशन। ठीक है, जब भी आप गूगल असिस्टेंट को ऑफ करते हो, बंद करते हो, तब भी एक जो वो बीप आता था, तो उसको अगर आप चाहते हो उसको भी ऑन कर देना यहाँ से। तो इन दोनों ही ऑप्शंस को आप लोगों को ऑन कर देना है। This setting only works if you have an accessibility Apple service enabled, such as a screen reader. देखिए इसमें भी यही बता रहा है, ठीक है, एक्सेसिबिलिटी के अगर कोई भी फीचर आपके में अनेबल होगा, लाइक जैसे स्क्रीन रीडर, ठीक है, तभी ये काम करेगा। तो ये दोनों ही ऑप्शंस अगर आपके फ़ोन में ऑफ हैं तो उसे ऑन कर देना है। अगर पहले से ही ऑन है तो गूगल को पहले अपडेट करो, यहाँ पे आके इनको ऑफ़ करो, दोबारा ऑन करो और अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिएगा। उसके बाद जब भी आप होम बटन पे डबल टैप टू होल्ड करोगे, गूगल असिस्टेंट आएगा, पहले की तरह आप लोगों को बीप साउंड देखने के लिए मिल जाएगी, ओपनिंग में भी और क्लोजिंग में भी। तो ऐसे आप लोग जो है गूगल असिस्टेंट की जो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है लोगों को, ऐसे आप लोग जो है इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हो। सो गाइज़, आज का ये वीडियो और ये ट्रिक आप लोगों को कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अभी तक नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशंस बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा। आगे आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। साथ ही गाइज़ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा, जितना हो सके आप लोग शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। साथ ही आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिलता हूं बहुत जल्द ऐसे ही किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद।